है तको जी हाफिज होर ने माड़े सी नहीं ढलू नौना उन्होंने मिन्नतां शिन्नतां करी ते आखिरी छाल मरवाई छोड़ी है ते हून असां जाने पे नीचे है तको जी बड़ी मुश्किल नाल है आके ये रास्ता बड़ा दुश्वार है ये असां पहुंचने पे हैं या तको माशाल्लाह माशाल्लाह ये तको ये तको ये व्यूज ही चेक करवाने हैं ये तको माशाल्लाह जी ये कितना एक खूबसूरत अवतार है असां और इसने थोड़ा करीब जुलने ठिया है तको जी ये बिल्कुल असां आबशार ने नीचे आई गए हैं गर्मी बड़ी है बड़ा मुश्किल रास्ता से जी पहुंचे गर्मी पसीना आई गया सारे बंदे आबशार ने बिल्कुल सामने खड़े बिल्कुल पीछे आबशार मतलब पानी है असा हूँ ये अब साहब को पूछने हैं कि उसने कैसा फील होया आए हाँ जी आप साहब पहली दफ़ा आए हो अच्छा क्या महसूस किया थे खूबसूरत आबशार है वैसे आबशार तो बहुत खूबसूरत है लेकिन रास्ता है आप साहब कह रहे हैं जी रास्ता बहुत मुश्किल है वाकई यहाँ से जो है ना जो दूर दराज से आएगा बंदा तो वो मुश्किल से पहुँचेगा तो हम कोशिश करते हैं कि इस जो रास्ता है इसकी सफाई करवाते हैं इसके रास्ते में जो ये जो आते हैं दरख्त और ये जो मुश्किल तीन पत्थर हैं इनको इंशाल्लाह ठीक करेंगे। अच्छा ये अब सईद साहब ये देखें जी ये जख्मी भी हो गए ये देखें इनको बड़ा दुश्वार रास्ते लगे हैं। अच्छा हाफिज साहब उसमें क्या महसूस किया है जी बड़ा मुश्किल रास्ता है बड़ी मुश्किल इतना पहुँचे हैं माशाल्लाह अबशार तो बहुत खूबसूरत थी तकरीबन में 10 साल हो गए इस बड़ी गोरे लेकिन पहली बड़ी पहली दफ़ा आए हो बिल्कुल पहली दफ़ा आए अब साहब मैं तो पहले ही 3-4 साल स्कूल इकट्ठे हैं पुराने लेकिन उसका ही प्रोग्राम बनाने रहे हैं प्रोग्राम लेकिन नहीं बनी सकिया पहली बारी अचानक ही जुड़ने तो बाद मुशारी साहब आखे कि जी असं जुड़ना चाहते हैं बड़ी ख्वाहिश है हाफिज साहब यानी कि पहले तू एक बार तोड़ने से कोई आया तो जुड़ा अब साहब वैसे नक्याल भी खूबसूरत तरीन है माशाल्लाह नक्याल भी बड़ा खूबसूरत है लेकिन ये भी जी अबशार कह सकते हो कुदरती अबशार है ये मसनूई अबशार नहीं है अल्लाह की तरफों एक अल्लाह ताला से तोहफा दिता है एक कश्मीरी चोर कोई सकना दिखा जाएगा इस तरह की अबशार में होगा हो ही सकना आपने पहली अबशार तक की बड़ी खूबसूरत माशाल्लाह इस साइड इतनी हाइट है कि इसने ऐसा होना टॉपिक है बिल्कुल जड़ा ना इसने नीचे जाता हूँ कोई व्यू करवा बिल्कुल अबशार में नीचे है तो को नाज़रीन असां बिल आखिर पहुंची आए हैं अबशार ने बिल्कुल नीचे है तो हूँ तुसा की व्यू करवासा उस साइड ने हाफिजर आने मारे से नहीं चढ़ू होना रारी साइड मुश्किल रास्ता है हाफिजर इनकार करेंगे ऐसे देखो सारे पत्थर में खड़ा जैसों की व्यू करवाना तो कोई ऐप चार शुरू नहीं इसमें तक कितनी हाइट है माशाल्लाह खूबसूरत तरीन अबशार है पहाड़ी के ऊपर से 2 बंदे बैठे
पानी ने विच है तो बारिश आई पानी में इधर उम्मीद करना वीडियो पसंद आई उस चीज़ है ताकि दो मिल जाए कि दोस्त अगर इसे इस अखबार में भी करना चाहे जरूर अपना करेंगे आज की जाती आसान बात हो जाती है वीडियो पसंद आई जाए तो शेयर करो हमारी तक कश्मीर फेसबुक पेज यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करो शेयर भी करो फॉलो भी करो ताकि कश्मीर की ऐसी बात कश्मीर ने खूबसूरत जगह दसने ना यार ये जड़ा यार अपनी अपनी अवतार की है शेयर की है उम्मीद करना अपनी आखिर पर अल्लाह ताला के ये दुआ है कि जब भी लोग खुश हो या अल्लाह ताला हम सबको ऐसी इज्जत अता कर